हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। अगर आप भी यूज करते हैं Realme 15T का फ़ोन तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करिएगा। वॉल्यूम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम दोस्तों, साउंड से रिलेटेड 1 मिनट में सही हो जाएगी। सबसे पहला काम, आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद थोड़ा सा नीचे आइए, बीच में साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करिए। अभी ये बेसिक चीज़ आपको बता रहे हैं। यहाँ पे मीडिया का वॉल्यूम आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हो, और रियल साउंड टेक्नोलॉजी का ऑप्शन अगर अवेलेबल है, अगर है तो इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे स्मार्ट का ऑप्शन होगा, स्मार्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। ओके, यहाँ पे बस आपको इतना काम करना है, अगर है अवेलेबल तब। वरना सबसे मेन ऑप्शन क्या है, आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है, सबसे ऊपर सर्च बार है, सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिख लेना है मोनो। मोनो लिख के सर्च करेंगे, मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन होगा, मोनो ऑडियो पे क्लिक करिएगा। इसके बाद मोनो ऑडियो का ऑप्शन देख सकते हैं नीचे बंद है, तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। मोनो ऑडियो को ऑन करने के बाद जो ऑडियो बैलेंस है, इसको आप राइट साइड करिए, लेफ्ट साइड करिए। आप कोई म्यूजिक चला के दोस्तों चेक कर लीजिए कहाँ पे आपको बेटर साउंड मिल रहा है, लेफ्ट साइड या राइट साइड या सेंटर में। जहाँ पे आपको बेटर साउंड मिले, सेंटर में मिलता है, सेंटर में करके इसको छोड़ दीजिए, आपकी वॉल्यूम प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।